हेलो दोस्तों यूथ एनर्जी हेल्थ मार्केटिंग प्राइवेट लिमिटेड के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कफडी केयर ड्रॉप के बारे में। दोस्तों यदि आप भी सर्दी जुकाम खांसी की समस्या से परेशान हैं तो दोस्तों यूथ एनर्जी हेल्थ मार्केटिंग प्राइवेट लिमिटेड आपकी इस समस्या को दूर करने के लिए आपके लिए लेकर आया है कफडी केयर ड्रॉप। दोस्तों सबसे पहले आइए जानते हैं कि ये कफ की समस्या कैसे होती है। दोस्तों ठंड लगने से जब भी आप बीमार हो जाते हैं आपकी नाक से एक चिपचिपा सा पदार्थ बलगम यानी म्यूकस निकलने लगता है। दोस्तों जब हम सांस लेते हैं तो एयर में मौजूद बैक्टीरिया एंड वायरस हमारी लंग्स यानी फेफड़ों में पहुंच जाता है, जिससे हमारे शरीर में इन्फ्लेमेशन होने लगता है और हमारा शरीर अधिक मात्रा में म्यूकस बनाने लगता है जो हमारे फेफड़ों में जम जाता है, जिससे हमें खांसी यानी कफ की समस्या हो जाती है। दोस्तों आइए जानते हैं उन लक्षणों के बारे में जिनके कारण हमारे शरीर में खांसी की यानी कफ की समस्या हो जाती है। दोस्तों आइए जानते हैं खांसी के प्रकार के और खांसी होने के कारणों के बारे में। दोस्तों मोस्टली कफ यानी खांसी दो प्रकार की होती है, ड्राई कफ और वेट कफ। ड्राई कफ यानी सूखी खांसी, वेट कफ यानी गीली खांसी। दोस्तों ड्राई कफ सूखी खांसी को बिना बलगम वाली खांसी और नॉन प्रोडक्टिव कफ भी कहते हैं। दोस्तों वेट कफ यानी गीली खांसी को बलगम वाली खांसी और प्रोडक्टिव कफ भी कहते हैं। दोस्तों अगर हम बात करें इनके कारणों के बारे में तो दोस्तों ड्राई कफ एलर्जी, जब गले में एलर्जी हो जाती है, पॉल्यूशन डस्ट पॉल्यूशन यानी जब डस्ट हमारे गले में पहुंच जाती है, ड्राइनेस इन त्वचा। दोस्तों थ्रोट इरिटेशन, बैक्टीरियल इन्फेक्शन और वायरल इन्फेक्शन, इन सभी कारणों के कारण हमें ड्राई कफ होने की समस्या हो जाती है। दोस्तों कोल्ड, फ्लू, वायरल इन्फेक्शन, बैक्टीरियल इन्फेक्शन और ब्रोंचिटिस, प्री न्यूमोनिया, सीओपीडी, अस्थमा, ये सभी कारण जो हैं वो गीली खांसी के हैं, वेट खांसी के हैं। जब हमें ठंड लग जाती है, कोल्ड हो जाता है, फ्लू हो जाता है या फिर वायरल इन्फेक्शन हो जाता है या बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाता है, सीओपीडी नाम का डिसीज़ होता है या फिर अस्थमा हो जाता है तो दोस्तों उसमें हमें गीली खांसी की समस्या हो जाती है। दोस्तों आपकी खांसी की समस्या को दूर करने के लिए यूथ एनर्जी हेल्थ मार्केटिंग प्राइवेट लिमिटेड आपके लिए लेकर आया है कफडी केयर ड्रॉप। दोस्तों कफडी केयर ड्रॉप आपके ड्राई एंड वेट दोनों प्रकार की कफ की समस्या यानी खांसी की समस्या को दूर करने का काम करती है। दोस्तों कफडी केयर ड्रॉप प्योर आयुर्वेदिक ड्रॉप है। दोस्तों ये हमारे फेफड़ों में जमे म्यूकस यानी बलगम को निकाल कर बाहर करती है और फेफड़ों को साफ करने का काम करती है और हमें खांसी की समस्या से छुटकारा दिलाती है। दोस्तों कफडी केयर ड्रॉप आपके शरीर में फेफड़ों में जमी म्यूकस को बाहर निकालने का काम करती है और आपके फेफड़ों को यानी लंग्स को हेल्दी बनाए रखने का काम करती है। दोस्तों आइए जानते हैं कफडी केयर ड्रॉप के हेल्थ बेनिफिट के बारे में। बेनिफिट ऑफ कफडी केयर ड्रॉप। दोस्तों कफडी केयर ड्रॉप एक होम्योपैथिक और आयुर्वेदिक मेडिसिन है जो हमें ड्राई कफ यानी सूखी खांसी और वेट कफ यानी गीली खांसी और चेस्ट पेन, खांसी की वजह से जो चेस्ट पेन होता है उसको दूर करने का काम करती है। दोस्तों टीट नज़िया यानी नज़ला, वॉमिटिंग यानी उल्टी आना आदि की समस्या से कफडी केयर ड्रॉप छुटकारा दिलाती है। रिड्यूस हाइपर सेंसिटिविटी ऑफ थ्रोट यानी गले की खराश को दूर करने का काम करती है। इम्प्रूव लंग फंक्शन, दोस्तों फेफड़ों के फंक्शंस को इम्प्रूव करने का काम करती है। प्रोवाइड रिलीफ फ्रॉम ए हर्स एंड ड्राई कफ, दोस्तों जो ड्राई कफ की वजह से, सूखी खांसी की वजह से गले में खराश होती है उससे रिलीफ दिलाती है। ऊपरी वायुमार्ग में सर्दी जनित रोग, ठंड की वजह से जो सांस लेने में दिक्कत होती है उस रोग को दूर करने का काम करती है। बलगम को शरीर से बाहर निकालती है यानी म्यूकस को रिमूव करती है। कफडी केयर ड्रॉप नॉस्ट्रिल इन्फ्लेमेशन यानी नाक के छिद्रों
में जो सूजन आ जाती है दोस्तों उसको दूर करने का काम करती है। पैरालिंक्स इन्फ्लेमेशन यानी दोस्तों ग्रास नली में आने वाली सूजन को दूर करने का काम करती है। दोस्तों कफडी की एयर ड्रॉप लैरिंजाइटिस यानी स्वर यंत्र में आने वाली सूजन को दूर करने का काम करती है। दोस्तों कफडी के एयर ड्रॉप ब्रोंचाइटिस एंड दमा से भी छुटकारा दिलाती है। वूपिंग यानी काली खांसी, स्पैस्मोडिक कफ यानी ऐंठन युक्त खांसी को दूर करने के लिए भी कफडी के एयर ड्रॉप लाभदायक होती है। दोस्तों कफडी की एयर ड्रॉप कुछ प्राकृतिक औषधि जैसे बेलाडोना को मिलाकर बनाई गई है। दोस्तों जो बेलाडोना पास्मोडिक कफ से रिलीफ दिलाने में लाभदायक होता है। दोस्तों इसमें ब्रायोनिया नामक औषधि पाई जाती है जो ड्राई कफ व चेस्ट पेन से राहत देने के लिए लाभदायक होती है। साथ ही इसमें थाइमस वैगलेरिस नामक औषधि मिली होती है जो कफ को शरीर से बाहर निकालने का काम करती है। दोस्तों कफडी के एयर ड्रॉप आपकी खांसी की समस्या को दूर करने के लिए एक बेस्ट आयुर्वेदिक मेडिसिन है। दोस्तों हर कोई इसका इस्तेमाल कर सकता है। ये 100% टेस्टेड है, इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। दोस्तों अगर आप भी अपनी खांसी की समस्या से छुटकारा पाना चाहते हैं तो आज से ही कफडी ड्रॉप का इस्तेमाल करना शुरू करें और पाएं कुछ ही दिनों में अपनी खांसी की समस्या से छुटकारा। दोस्तों कफडी के एयर ड्रॉप की 10-10 बूंद आप पानी में मिलाकर थोड़े थोड़े समय के बाद उपयोग में ला सकते हैं। यह आपको खांसी से छुटकारा दिलाएगी। दोस्तों यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।